जैसे ही आप 70-80 के ऊपर जाते हैं तो आपको जो फ्लिप साउंड आनी शुरू हो जाती है, तो आपको पता था कि ये साउंड जो है वो आता है, और साउंड जो है वो काफ़ी अनोइंग है, काफ़ी ज़्यादा है साउंड। तो इतने लंबे टाइम से जो इशू जो है वो लिंगर कर रहा है, तो आई थिंक महिंद्रा को इसके बारे में सोचना चाहिए और ये इशू को जो है वो रिजॉल्व करना चाहिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमन और आप देख रहे हैं मोटर बाइट। आज पब्लिक डिमांड पे एक बार फिर से हम अपने चैनल पे लेके आए हैं थार का ओनरशिप रिव्यू। अभी तक आपने हमारे चैनल पे जो भी वीडियोस देखे हैं वो है थार डीजल का ऑटोमेटिक, पेट्रोल का मैनुअल, और आज हम लेके आए हैं डीजल मैनुअल का ओनरशिप रिव्यू आपके लिए, क्योंकि बहुत ही फेवरेट कार है। ऑफ रोडिंग के लिए ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है और वन ऑफ द बेस्ट कार है ऑफ रोडिंग पर्पज़ के लिए। हमारे साथ हैं सजल, जो इस कार को ओन करते हैं। सजल, वेलकम टू द चैनल। कैसे हैं सजल आप? बढ़िया सर। आप सजल, ये गाड़ी आपने कब ली, कितने में ली और कितनी चला चुके सर हैं? ये मैंने 20 मार्च को ली थी ये गाड़ी, और इसे मैं 3000 के अराउंड चला चुका हूँ अभी तक। और ये मेरे को ऑन रोड 1635 के अराउंड की पड़ी थी, विद एसेसरीज थोड़ी बहुत, जो बैक कैमरा वगैरह ये सारी अच्छा। चीज़ें। मैट वगैरह भी डलवाया था मैंने, बट थोड़ा चेंज करवा दिया था बाद में। तो विद अब जो मॉडल्स आ रहे हैं ये विद बैक कैमरा कंपनी फिटेड आ रहा है या नहीं, शोरूम से आपने फिट करवाया है? एसेसरीज अलग है, अच्छा। कैमरा वगैरह अलग है। बाकी मतलब एसेसरीज में कुछ भी नहीं है सर। हाँ। कैमरा है, अलग से देते हैं वो, कंपनी फिटेड अभी नहीं दे रहा कुछ भी। अच्छा, फिर कंपनी नॉर्मल फिटेड। बस। ठीक है। इसमें वेटिंग वगैरह का काफ़ी ज़्यादा लोगों को इश्यूज रहता है, तो आपको कितना वेट करना पड़ा है इस गाड़ी वेटिंग के सर लिए? मेरी 2 महीने की रही थी अराउंड। हम्म। मेरे को बोला वैसे ज़्यादा गया था, बट 2 महीने के अंदर अंदर मेरी गाड़ी आ गई थी। मैं जैन में बुक कराई थी 22 के अराउंड, और 20 मार्च को मेरी गाड़ी आ गई थी। ठीक है। तो आपने बताया कि आपको 1630 के आसपास हाँ पड़ी। जी, हाँ जी। ठीक है। तो इससे पहले आप कौन सी कार ओन करते थे? इससे पहले सर ब्रेजा। ब्रेजा, और ब्रेजा से सीधा जंप किया आपने थार पे। यस। कोई स्पेसिफिक रीजन इस व्हीकल स्पेसिफिक को सर लेने ऐसा का? है कि फैमिली कार थी हमारे पास ऑलरेडी, 2 फैमिली में 3 ही बंदे हैं, तो 2 कार थी, एक एक्सयूवी थी, एक ब्रेजा थी, तो एक शौक की गाड़ी चाहिए अपने अच्छा, लिए, ये वो भी चाहिए। बेसिकली आपने अपने शौक के लिए हाँ ली जी, है। हाँ जी। तो आपके पास प्राइमरी व्हीकल और जी, इसके अलावा है? जी, जी है। जी। ठीक है। तो इसमें आप, मैं देख रहा हूँ आपने सजल मॉडिफिकेशंस भी कुछ जी। करा रखी हैं, ग्रिल्स वगैरह चेंज है, लाइट्स चेंज है, क्या क्या मॉडिफिकेशंस सर करवाई एक हैं तो इसकी आपने? ग्रिल चेंज कराई थी, ठीक है। दूसरा इसकी मैंने लाइटें चेंज कराई हैं, मेन हेडलाइट्स, हम्म। नीचे की हेलोजन लाइट्स हैं। बाकी अंदर की मॉडिफिकेशन है सारी, सीट कवर, मैट्स वगैरह, एम्बियंस लाइटिंग हो गई, और फुट आर्मरेस्ट वगैरह, ये सारी चीज़ें लगवाई हैं। ठीक है। तो ये एक आपको टोटल खर्चा कितना आ गया ये सारी सर मॉडिफिकेशंस का? मॉडिफिकेशन का शोरूम से अलग मेरे को 40 to 46,000 का अभी तक आ चुका है। अच्छा। हाँ जी। अच्छा सजल, एक चीज़ और, जहाँ पर दिल्ली में हम लोग देखते हैं कि लोग ज़्यादातर पेट्रोल गाड़ी लेना पसंद करते हैं, और इनफैक्ट पेट्रोल जो इंजन एम स्टैलियन इंजन है, उसका जो BHP है वो एम हॉक से ज़्यादा है। इसका 130 है, वो 150 है। जी जी। तो लोग पेट्रोल ज़्यादा लेते हैं, वो रिफाइंड भी ज़्यादा है पेट्रोल इंजन। तो आप डीजल के लिए क्यों गए? डीजल का सर डिपेंड करता है रनिंग के ऊपर। अच्छा। मेरी रनिंग रोज की है, मतलब गाड़ी मेरी खड़ी नहीं रहती, रोज मेरे एटलीस्ट 25 to 30 किलोमीटर रन होती है गाड़ी। मेरा ऑफिस दूर है मेरे घर से, आना जाना, तो इसी रीजन की वजह से तो डीजल पे माइलेज गया को था मैं। माइलेज को माइंड में point रखते हुए लेके, आपने yes, इसको yes, लिया। तो yes। क्या माइलेज आ रही है अभी इसकी? माइलेज सर मेरी अराउंड 12 to 13 आ जाती है इस time। 12-13 हाँ जी, आ रही है अभी। ठीक है। 12-13 तो काफ़ी अच्छी माइलेज जो आप निकाल पा रहे हैं इसमें। चलिए एक काम करते हैं सजल, गाड़ी में बैठते हैं, ड्राइव जी। एक्सपीरियंस करते हैं और वहाँ पे अंदर ही बात करेंगे। ओके सर। तो अभी हम लोग गाड़ी में बैठ चुके हैं ड्राइविंग एक्सपीरियंस के लिए। सजल मेरे साथ है। सबसे पहले मैं गाड़ी जो है वो इंजन स्टार्ट करूँगा और हम देखेंगे कि नॉब्स कितने वाइब्रेट होते हैं। तो नॉब तो एज स्टिल हैं, नॉब बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये एक अच्छा फीचर जो है, सबसे पहले मैं मेंशन करना चाहूँगा, टायर डायरेक्शन जो है वो आपको इस कार में मिल जाती है। यानी कि जब आप ऑफ रोडिंग कर रहे होते हैं तो ये फीचर बहुत काम का है, जो उस टाइम काम आता है। जैसे अभी 50 डिग्री दिखा रहा है, जैसे मैं अपना स्टीयरिंग रोटेट करूँगा तो ये दिखा देगा मुझे कि अभी टायर जो है वो बिल्कुल सीधे हैं। ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप भी अपनी गाड़ी का रिव्यू हमारे चैनल पे करना चाहते हैं तो आप नीचे दिए ईमेल आईडी पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको रिप्लाई करेंगे और ऐसे ही आपकी कार का रिव्यू अपने चैनल पे लेकर आएंगे। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहली चीज़ जो हर बार हम लोग बात करते हैं, कमांडिंग पोजीशन की। कमांडिंग पोजीशन आपको मिल जाती है जब आप स्टीयरिंग पे बैठते हैं। बहुत अच्छा व्यू आपको आगे की विंडशील्ड से मिलता है, बोनट आपको एंड तक दिख रहा है, और जो NVH लेवल की अगर मैं बात करूं तो बहुत कम लेवल की जो साउंड है वो कैबिन के अंदर आ रही है। रिफाइंड इंजन्स हैं महिंद्रा के, चाहे वो पेट्रोल हो चाहे वो डीजल हो, और डीजल इंजन होने के बाद भी आपको
कहीं से भी ये नहीं लग रहा है कि ये डीजल की आवाज़ आपकी कैबिन में आ रही है, जबकि ये सॉफ्ट टॉप गाड़ी है। अच्छा, एक जो मेन क्वेश्चन सजल मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आप ब्रेजा ड्राइव कर रहे थे, तो आपने बताया कि आपका शौक था, इसी वजह से आपने ये गाड़ी ली है। तो अभी आप इसको सिटी में यूज़ कर रहे हैं, हाँ तो जी। किस पर्पस, मतलब बेसिकली आपका पर्पस क्या था इस गाड़ी को लेने का? पर्पस सर शौक का पर्पस था, एक पसंद थी गाड़ी, काफ़ी टाइम से चल रहा था पर हो नहीं पाया था। अच्छा। फिर एक दिन ऐसे बुक करा दी तो फिर मिल ही गई वो। सीवी भी लेने गए थे जब उस टाइम थार लॉन्च हो गई थी और वेटिंग भी नहीं थी। अच्छा, बट वो प्लान बन ही नहीं पाया तो लेट हो गया काफी। XUV 700 की बात कर रहे नहीं, हैं? 300। अच्छा, 300 की बात कर रहे हैं, ठीक है। महिंद्रा की सारी गाड़ियाँ आज की डेट में बुकिंग में है, चाहे वो 300 हो, 700 की तो बात ही और है, उसकी तो बुकिंग 1.5 साल की जा रही है। थार की बुकिंग ज़बरदस्त जा रही है। बाकी सजल, सिटी ट्रैफिक में आपको कैसे रहती है, कितनी कंफर्टेबल रहती है सिटी ट्रैफिक में? कंफर्टेबल है सर, कोई इशू नहीं आता। लगता है कोई गाड़ी चला रहे हैं। पहले एक टाइम था जहाँ पे थार जो है वो रोड पर दिखती नहीं थी, और अब जो है वो बहुत इजीली, और काफ़ी इस मामले में महिंद्रा को भी क्रेडिट देना पड़ेगा कि बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली उन्होंने डिलीवरीज जो हैं वो दी हैं। जी। तो अब गाड़ी आपको इजीली मिल जाती है रोड पे। ये साउंड मैं आपको सुनाना चाहूँगा, जो मेरे ख्याल से सजल भी से एग्री करेंगे कि जैसे ही आप 70-80 के ऊपर जाते हैं तो आपको जो फ्लिप साउंड आनी शुरू हो जाती है, जो बेसिकली इसका सॉफ्ट टॉप है। तो ये हमने अभी तक जितनी भी गाड़ियाँ की हैं सारी सॉफ्ट टॉप थी, और सॉफ्ट टॉप में सबको यही इशू आया है। सजल, आपको भी यही इशू आता है जब? तो आपको पता था कि ये साउंड जो है वो आता है? हाँ जी, वो मेरे को पहले से ही पता था। तो आपने इससे पहले कहीं अपने किसी फ्रेंड की या किसी और की गाड़ी कभी ड्राइव करके देखी थी, या फिर आप सीधा आपने अपनी गाड़ी ड्राइव की? अपनी गाड़ी ड्राइव करी, मैंने टेस्ट ड्राइव तक नहीं ली थी इस गाड़ी की। अच्छा, टेस्ट ड्राइव भी नहीं लिया आपने? नहीं सर। तो हम जैसे 80 पे इसको क्रूज करने की कोशिश करेंगे, और साउंड जो है वो काफ़ी अनोइंग है, काफ़ी ज़्यादा है साउंड। ये अभी कुछ लूज है या इतना ही साउंड हर बार आता है? 80 पे हम लोग जा रहे हैं अभी, और 80 पे इसका जो साउंड है वो, इंजन का साउंड तो आपको बिल्कुल नहीं आएगा, आपको और भी बाहर के साउंड भी आपको कैबिन में नहीं आएगा, लेकिन एक साउंड जो आपको परेशान कर सकता है वो है आप इसका सॉफ्ट टॉप का फ्लिपिंग साउंड। अच्छा सजल, आपने सॉफ्ट टॉप लेने का क्या रीज़न था? आप ओपन करके, जैसे दिल्ली में जैसे एक्सट्रीम वेदर में तो पॉसिबल नहीं है, और यहाँ तो आपका प्लान है बाहर जाने का, तो आउट ऑफ दिल्ली या रोड ट्रिप के अकॉर्डिंग ली थी मैंने। उस कहीं बाहर अच्छा। जाऊं तो एटलीस्ट मैं इसको ओपन करके चला पाऊँ। एक शौक था कि यहाँ ओपन जीप टाइप का कुछ अच्छा। गाड़ी हो तो ऐसा। बाकी तो फिर इसको अगर कभी कन्वर्ट कराना हो तो मैं हार्ड टॉप में कन्वर्ट करा सकता हूँ शोरूम से या फिर बाहर से भी। ठीक है। तो फिर वापस कभी सॉफ्ट टॉप में कन्वर्ट नहीं होगी। ठीक है, तो कुछ टाइम के लिए सॉफ्ट टॉप चला लेते हैं, कोई इशू नहीं है उसमें। तो आपका प्लान है कि अगर ज़्यादा आपको इशू आया तो आप इसको हार्ड टॉप में जी। महिंद्रा से ही, या जो है इसको हार्ड टॉप में बाहर कन्वर्ट से करवा लें? देखेंगे उस चीज का, बट अभी तो कोई प्लान नहीं है इसका। अच्छा, तो क्या कॉस्टिंग क्या आ जाती है उसकी हार्ड टॉप में? कॉस्टिंग अराउंड मेरे ख्याल अगर सॉफ्ट टॉप से हार्ड टॉप में कन्वर्ट करेंगे तो 1 लाख के अराउंड कॉस्टिंग आएगी शायद से। 1 लाख के आसपास आ जाती है। ठीक है, एटलीस्ट आपके पास एक ऑप्शन है, अगर आप चाहें कि भाई आपको कुछ नहीं ठीक लग रहा है सॉफ्ट टॉप में। और एसी कितना इफेक्टिव रहता है जब एसी इफेक्टिव है सर। मतलब जैसे इतने एक्सट्रीम वेदर में जहाँ पर नॉर्मल कार्स में भी प्रॉब्लम हो जाती है कई बार एसी में, तो सॉफ्ट टॉप के साथ कितना इशू रहता है? सॉफ्ट टॉप से थोड़ा सा टाइम लेता है ठंडा होने में, क्योंकि कपड़ा वगैरह गर्म रहता है, तो मतलब 5-7 मिनट बाद नॉर्मल हो जाता है फिर एक बार गाड़ी में बैठने के बाद। अभी जैसे हम लोग, मेरे को आगे तो एसी में कोई ऐसे दिक्कत नहीं लग रही, और हमने एसी भी 1 पे सिर्फ चला रखा है। पीछे कितना आपको कूलिंग लग रही है? कंफर्टेबल है सर, कोई ऐसे गर्मी वाला सीन नहीं। ठीक है, तो एसी इफेक्टिव है। अगर आपको सॉफ्ट टॉप लेना है तो ले सकते हैं। दिल्ली में ऑलरेडी वेदर जो है वो इस टाइम पे 38 से 40 के बीच में होगा, 38-40 के आसपास होगा, और उतने टेम्परेचर में भी इसने जो है वो 5 से 7 मिनट में ठंडा कर दिया है। स्टीयरिंग आपको काफ़ी लाइट मिल जाता है, और क्लच भी काफ़ी इसका जो है वो स्मूथ है। हमने इससे पहले जो डीजल ड्राइव की थी वो ऑटोमेटिक थी, और ऑटोमेटिक के अपने ही मज़े हैं। आपने सजल इसका ऑटोमेटिक ट्राई किया था? नहीं सर, मैंने ट्राई नहीं किया। आपको मैनुअल ही लेना था? हाँ जी। अच्छा, कोई खास रीज़न मैनुअल लेने सर का? मैनुअल की आदत है, मैंने कभी आज तक ऑटोमेटिक गाड़ी ड्राइव ही नहीं करी है पहले। अच्छा। और मेरे को शौक भी मैनुअल का है। थार लो तो फिर मैनुअल ही लो। हाँ, ये मजा बात है चलाने में। ठीक है। जो लोग पसंद करते हैं कि गाड़ी का कंट्रोल उनके हाथ में रहे और अपने हिसाब से वो गाड़ी चलाएं, और डेफिनेटली माइलेज पे भी इफेक्ट आता है मैनुअल का, माइलेज अच्छी रहती है। बट एक पॉइंट जहाँ पर अब आपकी बात से मैं कॉन्ट्रडिक्ट करूँगा, कि जैसे आपने बताया था कि आपकी ट्रैवल ज़्यादा रहती है, 20 से 25 किलोमीटर 30 किलोमीटर डेली रहता है,
तो जो लोग ज़्यादा सिटी में ट्रैफिक करते हैं वो आप धीरे धीरे मूव करते जा रहे हैं ऑटोमेटिक में, बिकॉज इतना क्लच दबा के रखना और बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में ड्राइव करना थोड़ा इशू हो जाता है, तो लोग प्रेफर कर रहे हैं ऑटोमेटिक के लिए। तो आपको मतलब अब लगता नहीं कि क्लच बार बार क्लच ऑन एंड ऑफ ब्रेक्स प्लेस करना? नहीं सर, मेरी एक्चुअली आदत ही शुरू से ऐसी है। मैंने जितनी भी गाड़ी चलाई है सब मैनुअल चलाई है? मैनुअल चलाई है और अपनी सिटी में ही चलाई है मोस्टली। ठीक है, मेरा रोज का रन हर एक गाड़ी पे रहा है, ऐसा कुछ नहीं। तो अभी तक हम लोग जो इस पे अगर हम 50 लोगों से मिलते हैं तो हम ये रेशो बिल्कुल इक्वली डिवाइडेड है। हम ये नहीं कह सकते कि ज़्यादा लोग एक तरफ हैं। आज भी बहुत लोग हैं जो मैनुअल पसंद करते हैं, मैनुअल ऑटोमेटिक ऑप्शन होने के बाद भी मैनुअल लेना पसंद करते हैं, बिकॉज वो चाहते हैं कि गाड़ी का कंट्रोल उनके पास उनके हाथ में रहे। और दूसरी चीज़ उनको अपना पसंद होता है कि मैनुअल हम गाड़ी चलाएं। अगर थार ली है, जैसे यहाँ हमने हैरियर की भी जब इंटरव्यू किया था तो उन्होंने भी यही बात बोली थी कि मुझे मैनुअल ही चलानी थी, मुझे ऑटोमेटिक चलानी ही नहीं थी। और दूसरी तरफ अगर हम ऑटोमेटिक की बात करें तो बहुत से लोग हैं जो ऑटोमेटिक में भी मूव कर रहे हैं बिकॉज ऑफ ऑल दीज इश्यूज जो सिटी ट्रैफिक में रहता है। सजल, इसके जो इंटीरियर्स हैं काफ़ी इम्प्रूव कर दिए गए हैं पहले की थार से। जो पुरानी थार और अब की थार में बहुत फ़र्क है। तो आपको इसके इंटीरियर्स कैसे लगते हैं, रगेड गाड़ी के रगेड इंटीरियर्स? मैंने पुरानी वाली थार भी चलाई है एक बारी। अच्छा, काफी टाइम पहले तो फिर आप अच्छे से बता पाएंगे। तो मतलब उसमें कुछ था ही नहीं, कुछ अलग ही थी वो। हाँ, पता ही नहीं लगता था उसमें क्या चीज़ है। इसमें इंटीरियर बहुत चेंज कर दिए इन लोगों ने, काफ़ी बेटर कर दी है। बिल्कुल तो फील आती है गाड़ी की बैठने के लिए अंदर, वो चीज़ नहीं रही जो पहले पुरानी वाली थार में थी इन लोगों के साथ। ठीक है, तो म्यूजिक सिस्टम वगैरह इसका कैसा है? जो ये सब कंपनी फिटेड आया म्यूजिक सिस्टम सर बाकी महिंद्रा की बाकी गाड़ियों से तो बहुत अच्छा है। बाकी गाड़ियों से अच्छा है? बहुत ज़्यादा अच्छा है महिंद्रा की बाकी गाड़ियों से। तो इसमें एटलीस्ट आवाज़ नहीं फटती। इसमें ऑफेंड होने वाली चीज़ नहीं है, लेकिन हमने पीछे एक वीडियो देखा था जिसमें XUV 700 के एक यूज़र हैं जिन्होंने अपने स्पीकर्स चेंज करवा के कंपोनेंट डलवाए हैं और स्पीकर्स इतनी लो क्वालिटी के निकले अंदर से, जो महिंद्रा कहती है कि स्पेसिफिक साउंड सिस्टम है, उसके इतनी लो क्वालिटी स्पीकर्स निकले कि उस बंदे ने स्पेशली वीडियो बना करके उसको सर्कुलेट किया कि ये स्पीकर्स हैं जो अंदर से निकल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं म्यूजिक सिस्टम में अब जैसे इसके स्पीकर्स आपको टॉप में मिलेंगे तो क्वालिटी जबरदस्त है, आपको कोई अच्छी है। बस थोड़ा सा इशू ये आता है कि सॉफ्ट टॉप है ना। हाँ, तो जब थोड़ी मैं आवाज बढ़ाता हूँ तो वो पूरी गाड़ी मतलब सॉफ्ट टॉप को ना पूरा वो कर देता है, शेक कर देता है, झंझना जाता है आवाज। तो अच्छा, ज्यादा आवाज बढ़ाने को ऐसे नॉर्मल है, कोई ठीक है। अगर आप नॉर्मल म्यूजिक लवर है जिसमें आपको बहुत ज्यादा बेस नहीं चाहिए, बहुत ज्यादा लाउडनेस नहीं चाहिए, तो उनके लिए बिल्कुल म्यूजिक सिस्टम जो है परफेक्ट है। इंटीरियर आपको लगता है कि और बेटर हो सकता था अगर थोड़ा सा और, हालांकि प्लास्टिक की बात करें तो हार्ड प्लास्टिक है और प्लास्टिक की क्वालिटी भी अच्छी है, बट इसमें स्क्रैचेस जल्दी आते हैं। लोग जहाँ तक बोलते हैं स्क्रैचेस बहुत जल्दी आते हैं, तो थोड़ा सा और प्लास्टिक क्वालिटी को इम्प्रूव किया जा सकता था। और इसमें म्यूजिक सिस्टम में लैग भी रहता है थोड़ा सा, या आपको ऐसा कोई इशू नहीं है? अभी तक कोई इशू नहीं है। आप इसमें GPS वगैरह सब यूज कर रहे हो परफेक्टली फाइन? ऑटो एंड्रॉइड ऑटो पे थोड़ा सा लैग कर जाता है जब कनेक्ट करते हैं, उसके 1-2 मिनट बाद फिर जब वो कनेक्ट हो जाता है फिर उसके बाद कोई इशू नहीं आता। जब वो कनेक्ट हो रहा होता है जब वो फिर लैग कर जाता है, फोन भी थोड़ा सा लैग कर जाता है लगाने पे। ठीक है, और सिस्टम भी लैग कर जाता है। तो इसमें एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों आते हैं? वायरलेस आते हैं, वायर्ड आते हैं? अच्छा, इसका जो फर्स्ट सर्विस रही है जिसमें कि बहुत ज़्यादा कुछ रहता नहीं है सजल, बेसिकली वो ज़्यादा सेंसर्स वगैरह चेक करके और गाड़ी धोके दे देते हैं। ऑल टुगेदर आपका एक्सपीरियंस महिंद्रा के साथ कैसा रहा? अच्छा एक्सपीरियंस है इस गाड़ी का। तो महिंद्रा की सर्विस की बात करें अगर, तो महिंद्रा की सर्विस का कैसा रहा? सर्विस अच्छी है सर, कोई इशू नहीं आता। टाइम टू टाइम अपना सर्विस कराओ और उनकी साइड से भी कोई इशू नहीं है। ठीक है, फीडबैक कॉल वगैरह या उन्होंने जो फीडबैक लेने के लिए आफ्टर सर्विस कॉल्स आती हैं वो सब आई हैं आपको? जी सर, ऑन टाइम पे? हाँ जी, जिस टाइम पे उन्होंने गाड़ी प्रॉमिस की थी उस टाइम पे गाड़ी सर्विस करके दी? जी सर, टाइमिंग। कोई कॉस्ट वगैरह आपको लगी हो जो पहली सर्विस में? अभी तक कोई कॉस्ट नहीं लगी, बिल्कुल जीरो रुपीस आपका जो है सर्विस रही है? जी सर। ठीक है, सेल्स के टाइम पे कैसा था? सेल्स के टाइम पे उनके शोरूम का एटीट्यूड, बिहेवियर वगैरह सब कैसा था? मेरे को तो सेल्समैन भी अच्छे मिल गए थे। तभी आपको 2 महीने में गाड़ी मिल गई? 2 महीने में मुझे गाड़ी मिल गई। ठीक है, तो ऑल टुगेदर आपका एक्सपीरियंस जो है वो महिंद्रा के साथ जी सर सही रहा। तो हमने भी इसका ड्राइविंग एक्सपीरियंस कर लिया है। अब हम गाड़ी से निकल के आपसे बात करते हैं कि इस गाड़ी को परचेज़ करना चाहिए या नहीं। तो हमने ड्राइविंग एक्सपीरियंस पूरा कर लिया है थार डीजल मैनुअल का, जो कि सजल हमारे साथ हैं इस टाइम पे। काफ़ी अच्छा रहा, गियर शिफ्टिंग वगैरह जो पिकअप सब बहुत बढ़िया है। हालांकि ऑटोमेटिक
मैं ज़्यादा कंफर्ट, मैं अपनी पर्सनल अगर आपको राय बताऊं तो ऑटोमेटिक ज़्यादा मुझे प्रेफर करूंगा अगर कभी गाड़ी लेते हैं तो, बट स्टिल मैनुअल में भी किसी तरह की कोई इशू नहीं है। तो सजल, इसको एंड करते हुए अगर हम इसकी रेटिंग की बात करें तो अभी तक आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, ज़्यादा गाड़ी भी नहीं चलाई है, बट ओवरऑल इनिशियली अगर हम बात करें तो 10 में से क्या रेट करोगे आप इस गाड़ी को? सर 8.5। 8.5, पर्टिकुलरली 8.5 का रीज़न, 1.5 पॉइंट किस चीज़ के लिए आपने रिग्रेट किया? रीज़न सर ठीक है, गाड़ी अच्छी है, हम्म। सब बढ़िया है, रोड प्रेजेंस भी अच्छी है, बट थोड़ा सा और चेंज हो सकता था। जैसे कि? इंटीरियर वगैरह में थोड़ा सा बढ़ा सकते थे कुछ और, बट ठीक है, एक शौक की चीज़ है, अपने लिए ली है तो चल रही है बस। तो आपको लगता है सजल कि इंटीरियर्स जो है इसके और बेटर हो थोड़े से सकते थे? better इसके अलावा और कौन सी चीज़ें हैं जिसमें आप चाहेंगे कि आपका फीडबैक जाए कंपनी की तरफ? बाकी तो सब सॉफ्ट टॉप में जो आवाज़ आ रही है सॉफ्ट उसमें टॉप उसका कुछ अगर इश्यू सॉल्व हो सके तो वो जरूरी है। इसमें काफ़ी ये चीज़ जो है, ये हमारे थर्ड ओनर हैं थार के, जिन्होंने डीजल भी है, पेट्रोल भी है, जो सॉफ्ट टॉप तीनों गाड़ियाँ बाई चांस हैं, हमने जो रिव्यू करी हैं वो तीनों सॉफ्ट टॉप के साथ थी, और तीनों ओनर्स ने एक ही चीज़ बोली है। तो इतने लंबे टाइम से जो इशू जो है वो लिंगर कर रहा है, तो आई थिंक महिंद्रा को इसके बारे में सोचना चाहिए और ये इशू को जो है वो रिजॉल्व करना चाहिए। फर्स्ट टाइम मैंने ये इशू फेस किया है, 80 पे 70-80 पे जाते 70-80 ही ऐसी खतरनाक आवाज़ आती है कि फिर आपको लगता है कि कुछ इसको स्लो कर देना ही बेटर रहेगा। ठीक है, और हालांकि उनका प्लान है कि आपको ये सॉफ्ट टॉप के बाद अगर ज़्यादा इशू आया तो हार्ड टॉप में भी कन्वर्ट करा सकते हैं। एक चीज़ जो मैं यहाँ सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बोलना चाहूँगा कि जब भी आप अपनी थार को सर्विस करवाते हैं या वॉशिंग करवाते हैं तो इस लॉक को ज़रूर चेक कर लीजिए, नहीं तो कहीं आपके ये वापस विंडशील्ड पे उड़ के भी लग सकती है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको ये लॉक करना बहुत ज़रूरी है, जो कि नॉर्मली जो वॉश करते हैं या सर्विस करते हैं वो इतना ध्यान नहीं देते। ठीक है सचिन, और कुछ आप इसमें मेंशन करना चाहेंगे? नहीं सर, बाकी तो कोई। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ऑन आवर चैनल। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आप भी अपनी गाड़ी का रिव्यू आप हमारे चैनल पे करना चाहते हैं तो नीचे दी ईमेल आईडी पे हमें कांटेक्ट करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।